आजकल मार्केट में रोज रोज नए गैजेट आ रहे हैं, लोग ले भी रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तब होती है जब उसकी उस सामान के खराब होने पर उसके पार्ट मार्केट में नहीं मिलते। ऐसे में ग्राहक को रिपेयर चार्ज देने के बजाय नए सामान का चार्ज देना पड़ता है। लेकिन अब इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन निकल गया है। दरअसल भारत सरकार जल्द ही राइट टू रिपेयर कानून लेकर आ रही है। जैसा ही कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि कस्टमर्स को एक अपने खराब सामान को बनाने में मदद करेगा। इस कानून के लागू होने पर कोई भी दुकानदार रिपेयरिंग के लिए मना नहीं कर सकता। साथ ही इस नए कानून के बाद अब कंपनियों को किसी सामान के नए पार्ट्स के साथ साथ पुराने पार्ट्स भी रखने होंगे। इसके साथ ही कंपनी की जिम्मेदारी होगी कि वो पुराने पार्ट्स को बदलकर आपके खराब सामान को ठीक करें।